हे गाईज वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल वायनेट हेल्ग दोस्तो भारत में अद्रक के गुणों के बारे में सदियों पहले से उलेख है आयरवेद के अनुसार अद्रक को सबसे महत्वपुन बूटियों में से एक माना गया है यहां तक कि इसे ओज़्जियों का एक पूराना खजाना माना गया है अद्रक को जोडों के दर्द जी में चलने सर्दी सुखाम जैसी समस्यों के लिए लाबदायक माना जाता है क्योंकि अद्रक की तासीर गरम होती है इसी कारण वे सर्दियों में इस्तिमाल किया जाता है अद्रक को आप कहीं बीमारियों के लिए उपयोग कर सकते हैं अद्रक पानी का सेवन करने से आप अपने वजन को भी घटा सकते हैं तो आए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अद्रक खाने के फायदों के बारे में और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर उस वीडियो का फायदा उठा सके तो चलिए जानते हैं नंबर एक मधुमे दोस्तों मधुमे के रोगियों को अद्रक का सेवन करना फायदमत हो सकता है क्योंकि अद्रक में लीवर किड्नी को स्वस्त बनाए रखने के गुण पाए जाते हैं इसलिए आप अद्रक का सेवन जरूर करें नंबर दो दोस्तों अद्रक कॉलिस्ट्रॉल को कम करने ब्लड पेशर को नियंतित रखने और ब्लड लेवल को सही रखने का काम करता है अद्रक के सेवन से आपको हार्ट अटेक जैसी समस्यों का खत्रा कम हो जाता है इसलिए आप अद्रक का सेवन जरूर करें नमबर 3. अथ्राइटीस, दोस्तों अध्रक का सेवन, करने से अथ्राइटीस की समस्या सिराहत मिलती है। इससे जोडो और मास बेशियों के दर्द को भी कम किया जा सकता है। दोस्तों माईग्रेन का दर्द बहुत ही खतरनाक होता है इससे आपके सिर का दर्द इस कदर बढ़ जाता है कि सहन करना भी मुश्किल होने लगता है अगर आपको सिर दर्द की समस्या है तो आप अद्रक की चाहे जरूर पीए दोस्तों अद्रक को सर्दी जुखाम के लिए बहुत ही फायदमन माना जाता है अद्रक बैक्टीरियल और फंगल संक्रमनों से भी लड़ने में आपकी मदद करता है इसलिए आप अद्रक का सेवन जरूर करें दोस्तों अद्रक का पानी पीने से पेट दर्द और गैस की समस्या से राहत मिलती है अद्रक में मुझूद गुण आपके पाचन किर्या को बहतर बनाने का भी काम करते है इसलिए आप अपने पेट दर्द की समस्या को दूर करने के लिए अद्रक का सेवन जरूर करें तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूंगी एक नियो वीडियो के साथ तक तक के टे किर और बाइब बाइ